वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसन और आप सब तो मुझे जानते ही होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं, अच्छा क्या बनाने वाले हैं? स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप नहीं, स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप हमें इसका खुद ही नाम नहीं था, स्टेथोस्कोप। ये जो स्टेथो नहीं होती, तो आज हम बनाने वाले हैं ये, और वो भी देसी जुगाड़ से। अभी आपको बताते हैं कि हम इसको कैसे बनाते हैं। तो असद का मैं अभी इससे चेक करता हूँ हार्ट बीट, और आपको भी बताते हैं कि क्या सीन है। ये तो जिंदा लाश है, इसकी तो धड़कन ही नहीं। अरे वेक्कल यहाँ पे लगाते हैं। ओह सॉरी, अभी असद को चेक करता हूँ। जिंदा है, अभी मरा नहीं। तो चले आपको कंपोनेंट्स बताते हैं। सबसे पहले हमने लेनी है फनल, यानी कि एक ये वाली चीज, ये है एक फनल, और इसके साथ ये आ गई इसकी दूसरी वाली, ये आ गई। हमने ऐसी दो फनल्स लेनी है। तीसरा आ गया ये पाइप, ये है एक पाइप। आपको बहुत करीब से दिखाते हैं, हम कैमरा के अंदर लगाते हैं। और ये एक आ गया पाइप, और ये हैं गुब्बारे, और ये है पाकिस्तानी गुब्बारे, हरे पीले नीले लाल। पाइप को दोनों फनल में लगाएंगे। तो ये दोनों तरफ से लग गई है, देख सकते हैं। तो अभी इसके ऊपर हम इन फनल्स के ऊपर लगाएंगे बैलून्स। हमने ये एक स्टेथोस्कोप बना ली है, ये गाने बजाने के भी काम आ सकती है, और इसे हमने खुद बनाया है घर पे, और ये हमने बनी बनाई यानी कि बाजार से लाई है, जो डॉक्टर्स के पास होती है। और हमने एक, आपको बताते चले, एक बहुत ही मज़ेदार एक्सपेरिमेंट किया था, मगर हमारी एज कम होने की वजह से यूट्यूब ने उसे एक्सेप्ट नहीं किया और हम पर एक स्ट्राइक ठोक दिया। तो अभी हम थोड़ा कोशिश करेंगे कि इतने ख़तरनाक ज़्यादा अपने से बड़े एक्सपेरिमेंट ना करें। हालांकि हम बड़े हैं, हम 9th क्लास में, लेकिन वो जो एक्सपेरिमेंट था वो हमने किया था मेकिंग अ फायर फ्रॉम पेट्रोल, यानी कि हम किस तरह आग लगा सकते हैं, वो भी एक पाइप से और पेट्रोल, पानी और हवा की मदद से। मगर यूट्यूब ने वो वीडियो हमारी स्ट्राइक में कर दी और कहा कि ऐसी वीडियोस आप चाइल्ड सेफ्टी के अंडर ना बनाएं। तो खैर हमने कहा चले हम कुछ छोटे मोटे एक्सपेरिमेंट करते हैं, यूट्यूब की तरह मम्मी डैडी एक्सपेरिमेंट हम करने लगे हैं अभी। तो अभी हम इसका यूज़ आपको बताते हैं, और इसमें असद की धड़कन भी सुनाई दे रही है। रुको असद की साफ हमें इसकी धड़कन सुनाई दे रही है। और अगर आप किसी मुसीबत में फंस जाएं और आपके पास ये सामान हो, तो आप इससे किसी की भी हार्ट बीट चेक कर सकते हैं। तो आज का यही एक्सपेरिमेंट था, तो चलें इसका आउट्रो देते हैं आपको। चलो सर, उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और हम यूट्यूब की तरह भी मम्मी डैडी और छोटे बर्गर एक्सपेरिमेंट करने लग गए हैं। इसीलिए हमें यूट्यूब ने कहा कि आप लोग कुछ खतरनाक एक्सपेरिमेंट ना करें ड्यू टू चाइल्ड सेफ्टी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो के लिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दें। और रुकें, अभी हम आपको इसकी साउंड कैमरा में माइक में सुनाते हैं कि कैसी साउंड आती है। चलें। हेलो मोटो 3।